क्या आपने कभी सोचा है कि हमारा कीबोर्ड अल्फाबेटिकल ऑर्डर में क्यों नहीं है? ABCD की जगह QWERTY। स्ट्रेंज है ना? आप जानकर हैरान हो जाओगे कि ये इसीलिए बनाया गया था ताकि टाइपिंग स्पीड को स्लो किया जा सके। अब ये कैसी बात हुई? स्पीड टाइप करने से भला किसी को क्या दिक्कत हो सकती है? पहले ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ही डिजाइन किया गया था, पर ऐसा क्या हुआ जो इसे उल्टे सीधे ऑर्डर में बनाया गया? नमस्ते दोस्तों, मैं हूं चंदन और आपको मिस्टर डिजी चैनल पर स्वागत है। 1867 की बात है। अमेरिका के मिल्वॉकी विस्कॉन्सिन में एक न्यूज़पेपर एडिटर क्रिस्टोफर लैथम सोल्स ने एक ऐसा इन्वेंशन किया जो दुनिया को हमेशा के लिए बदल दिया, टाइपराइटर। लेकिन उस टाइम के टाइपराइटर बिल्कुल अलग थे। पियानो जैसा दिखता था और उसमें कीज अल्फाबेटिकल ऑर्डर में थी, पर इसमें एक बड़ी प्रॉब्लम थी। जब लोग फास्ट टाइप करते थे तो मैकेनिकल आर्म्स एक दूसरे में फंस जाती थी, टाइपिंग रुकती थी, टाइम वेस्ट होता था उनको अलग करने में। अगर आपने पहले टाइपराइटर नहीं देखी तो जानकारी के लिए बता दूं कि हर एक की में एक मैकेनिकल आर्म होता है जिसके एंड में दो कैरेक्टर्स मिरर वे में रहते हैं। सोल्स को इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहिए था और फिर सोल्स ने एक जीनियस आइडिया निकाला। उन्हें सोचा, अगर हम कॉमनली यूज्ड लेटर्स को दूर दूर रख दे तो टाइपिस्ट ऑटोमेटिकली स्लो हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल TH या ST जैसे कॉमन कॉम्बिनेशन को अलग अलग कर दिया। पहली डिजाइन में नंबर 0 और 1 नहीं थे क्योंकि सोल्स को लगता था कि लेटर्स O और I काफी होंगे। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि टेलीग्राफ ऑपरेटर्स ने भी इस लेआउट को बढ़ावा दिया क्योंकि उनको मोर्स को ट्रांसलेट करने में यह लेआउट सबसे ज्यादा बेहतर लगता था। आज के टाइम में एक एवरेज पर्सन एक साल में लगभग 8 मिलियन बार कीबोर्ड प्रेस करता है। स्पेस बार सबसे ज्यादा यूज होता है 33% टाइम्स, उसके बाद E की 12.7% टाइम्स और फिर बैक स्पेस। हर बार जब आप स्पेस बार दबाते हैं दुनिया में 6 मिलियन लोग भी सेम टाइम पे स्पेस बार दबा रहे होते हैं। 1873 में रेमिंगटन कंपनी ने इस कीबोर्ड लेआउट को खरीद लिया। पहला लेआउट कुछ ऐसा दिखता था। उन्होंने कुछ मॉडिफिकेशन किया, जैसे R की का पोजीशन चेंज किया और 1874 में सोल्स एंड ग्लैडियंट टाइपराइटर लॉन्च किया। 1878 में रेमिंगटन नंबर 2 लॉन्च हुआ जो टाइपराइटर का मॉडल T बन गया, जिसमें पहली बार कैपिटल और स्मॉल लेटर दोनों टाइप हो सकते थे। 1890 तक मॉडल T 1 लाख यूनिट्स बिक चुके थे। इसके पहले 5 लेटर्स QWERTY थे, इसलिए इसे हम क्वेटी कीबोर्ड कहते हैं। 90% इंग्लिश टाइपिस्ट क्वेटी लेआउट का इस्तेमाल करते हैं। क्वेटी लेआउट में इंटरेस्टिंग बात यह है कि राइट हैंड के मुकाबले लेफ्ट हैंड से ज्यादा वर्ड्स टाइप होते हैं, जबकि दुनिया के ज्यादातर लोग राइट हैंडेड हैं। इंग्लिश के 3 सबसे कॉमन लेटर्स E, T और A सब लेफ्ट हैंड से टाइप होते हैं। यह बस एकलौता कीबोर्ड लेआउट नहीं था। डिवोराक और कोलमैक क्वेटी से और भी बेहतर था। 1936 में ऑगस्ट डिवोराक ने एक न्यू लेआउट डिजाइन किया जो क्वेटी से 74% मोर एफिशिएंट थी। लेकिन तब तक लोग क्वेटी के इतने यूज्ड टू हो चुके थे कि कोई चेंज ही नहीं चाहता था। वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर बारबरा ब्लैकबर्न डिवोराक कीबोर्ड से 212 वर्ड्स पर मिनट टाइप कर सकती थी। 2023 में ग्लोबल कीबोर्ड मार्केट 253 मिलियन यूनिट तक पहुंच गया था और 2024 में ये 257.2 मिलियन यूनिट्स तक जा सकता है। तो अगली बार जब आप कीबोर्ड पे टाइप करेंगे, याद रखिए ये रैंडम अरेंजमेंट नहीं है, ये एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है जो इतना सक्सेसफुल हुआ कि 150 साल बाद भी हम इसे यूज कर रहे हैं। टेक्नोलॉजी बदल गई, टाइपराइटर से कंप्यूटर, फिर स्मार्टफोन हो गए, लेकिन क्वेटी लेआउट वही का वही है। अगर आपको मेरी ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करिए। इसके साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए क्योंकि आगे मैं आपके लिए से इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आता रहूंगा। मिलते हैं अगले 6 वीडियो में, तब तक के लिए